चल भाई पागल, कैदी नंबर 11, जज ने तुझे आज फांसी की सजा दी है। तुझे आज ही सजा मिलनी है, जल्दी से उठ के बाहर आ जा। मजा आएगा मजा आएगा। अबे खुश क्यों हो रहा है पागल? तुझे फांसी दे रहे हैं वो। लेकिन क्यों? जिस गीले आदमी को सुखाने के चक्कर में तूने छत पे लटका दिया था ना, उसी की सजा देने के लिए तुझे भी अब वैसे फांसी दे के लटकाएंगे। अबे जल्दी आना बाहर। अब बता किस बात की टेंशन है तुझे? 5 साल आगे जो हुआ देखने से नाचने वाली लड़की को भर भर के लाइक करते हो। आज देखते हैं अपनी प्यारी माँ के लिए लाइक सब्सक्राइब कौन करता है और साथ में कमेंट में आई लव मॉम कौन लिखता है। साल पहले मैंने एक बैंक लूटा था, बाकी सारे पैसे तो मैंने खर्च कर दिए, लेकिन 5 करोड़ 60 लाख रुपया मैंने पुराने मॉडल टीवी में छुपा के रख दिए थे, और वो टीवी घर के कोने में पड़ा हुआ। ले सामान लेने के बाद हम तो आपको यहाँ पे नजर भी नहीं आएंगे। ठीक है दे दे। ये पकड़े पूरे 20 लाख रुपए हैं। इतना बड़ा टीवी है, 5 करोड़ तो होगा इसके अंदर। चल उठा के ले से। पकड़ पकड़। अबे इसमें तो चूहा मरा पड़ा है। अबे कोदा पहाड़ निकला चूहा। वो भी मरा हुआ। वो साला पागल जाते जाते हमें चूना लगाकर अपनी बीवी की सारी जिंदगी के खर्चे का इंतजाम कर गया।